ओके नाउ टुडे वी आर स्टार्टिंग विद लेक्चर 8 ऑफ सरफेस केमिस्ट्री. इन द लास्ट क्लास वी हैव डिस्कस्ड क्लासिफिकेशन ऑफ कोलॉइड्स. फर्स्ट क्लासिफिकेशन ऑफ कोलॉइड्स वाज ऑन द बेसिस ऑफ फिजिकल स्टेट ऑफ द डिस्पर्स फेज एंड डिस्पर्जन मीडियम. सेकंड वाज टाइप ऑफ कोलाइडल पार्टिकल्स. एंड नाउ थर्ड वन वी विल स्टडी इन दिस लेक्चर एंड इट इज based upon type of interaction between dispersed phase and dispersion medium. So this is the difference between multimolecular, macromolecular and associated colloids. Difference between multimolecular, macromolecular, micelles or associated colloids. Clear? And this classification is on the basis of type of colloidal particles. Multimolecular colloids, they are small size molecules. Clear? And small size molecules, they were forming gold sole or sulfur sole, discussed in the earlier class. And these are large size molecules like macromolecules, proteins, carbohydrates, or other artificial polymers. Clear? And these are these consist of large number of ions, soap molecules. They have low molecular masses, they have high molecular masses, and they have molecular mass. Generally, they have high molecular masses. It depends upon concentration also. Clear? It depends upon concentration of soap or detergent also. In this case, since size of molecule is less, so there will be weak van der forces. Clear? In this case, there will be weak van der forces. In this case, strong van der forces like if we have carbohydrate, then it will be having glycosidic linkage. If it is protein, then it will be having peptide bond. So generally they have strong van der forces because of large size of molecules, and in this case electrostatic forces are there. Now last one more difference can be there. These are generally lyophilic, these are lyophobic, and these they can be lyophilic as well as lyophobic. So this is the difference between the three types of multimolecular and macromolecular and micelles. In three difference important hai, ye kar lenge board ke liye important hai. Next we'll study classification of colloids based upon interaction between colloidal particles and dispersed phase or dispersion medium mein kya interaction hogi uske basis pe hum padhenge, aur wo jo classification hai it is between this interaction lyophilic colloids and lyophobic colloids. As the name only is suggesting, lyophilic colloids, substances like liquid loving, clear, this is liquid loving and this is liquid hating. Substances like gum, starch, gelatin or some jellies, clear, which when dissolved in a suitable dispersion medium, they form the colloidal sole directly. गम को, स्टार्च को, जिलेटिन को अगर हम इनको मिक्स करते हैं किसी डिस्पर्जन मीडियम में तो वो कोलाइडल सोल डायरेक्टली बना लेगा. एक सूटेबल डिस्पर्जन मीडियम मिक्स करेंगे तो कोलाइडल सोल डायरेक्टली बन जाएगा. और इस केस में सब्सटेंसेस लाइक मेटल्स और देयर सल्फाइड्स विच वन मिक्स विद द डिस्पर्जन मीडियम दे डू नॉट फॉर्म द कोलाइडल सोल डायरेक्टली. क्योंकि लिक्विड हीटिंग है, इसमें मेटल्स हैं, मोल्टन मेटल्स हैं या उनके सल्फाइड्स हैं, अगर हम इनको मिक्स करते हैं डिस्पर्जन मीडियम के साथ दे विल नॉट फॉर्म द कोलाइडल सोल डायरेक्टली. तो ये लायफोबिक हो गए. तो ये इंपॉर्टेंट डिफरेंस है. लिक्विड, इसको एक वर्ड में लिखते हैं, लिक्विड लविंग एंड दीज आर लिक्विड हीटिंग. फोबिक मीन्स हीटिंग. सेकंड पॉइंट, सिंस दे वर फॉर्मिंग कोलाइडल सोल्स डायरेक्टली, क्लियर, दे वर फॉर्मिंग कोलाइडल सोल्स डायरेक्टली, सो दे आर ऑल्सो कॉल्ड एज इंट्रिंसिक. ये पूछते हैं वन मार्क में बोर्ड में, वाई दे आर कॉल्ड एज इंट्रिंसिक सोल्स. इंट्रिंसिक lyophilic called as intrinsic soles. Reason, because they are forming colloidal sole directly, and they are not forming colloidal sole directly, we have to use indirect methods to prepare them, and this will be discussed later on. So they are called as extrinsic. Clear? ये intrinsic है, ये extrinsic क्यों? क्योंकि colloidal sole directly नहीं बना रहे हैं. इनको बनाने के लिए हमें special methods use करने पड़ते हैं, तो वो हम आगे discuss करेंगे, इसलिए इनको extrinsic कहते हैं. Reason ध्यान रखना, reason पूछ सकते हैं उन बात में. Third, reversible. ये रिवर्सिबल होते हैं. क्यों रिवर्सिबल? क्योंकि अगर हमने गम को एक बार मिक्स किया डिस्पर्जन मीडियम के साथ और उसको हमने दोनों को अलग कर लिया, वेपराइज करके, हीटिंग करके, किसी भी तरीके से अलग कर लिया, दोबारा मिक्स करेंगे तो दोबारा मिक्स हो जाएगा. देयरफॉर दे आर कॉल्ड एज रिवर्सिबल. दैट इज, वंस दे आर सेपरेटेड फ्रॉम द डिस्पर्जन मीडियम, वंस दीज कोलॉइड्स आर सेपरेटेड, वंस दीज
once dispersed phase is separated from the dispersion medium, then it can be regenerated by again mixing with the dispersion medium. So they are called as reversible, but they are irreversible. Reason? They are irreversible because once separated from the dispersion medium, they can't regenerate the soul by simply mixing with the dispersion medium. एक बार इसको अलग कर दिया तो दोबारा वो collided soul generate नहीं करेगा, हमें दोबारा वो special method use करने पड़ेंगे उसको repair करने के लिए, इसलिए इनको हम कहते हैं irreversible. Next है कि ये stable होते हैं, these are more stable, less stable. Third point, less stable. ये stable हैं, ये less stable, ये more stable, they are less stable. Reason तो पता ही है क्योंकि आसानी से mix हो रहे हैं dispersion medium के साथ, तो stable soul बनेगा. इसमें mix नहीं हो रहे हैं आसानी से और ज़्यादा stable है भी नहीं. इनमें stability होती है हमारी solvation की वजह से भी और charge की वजह से भी. इनमें stability होती है सिर्फ charge की वजह से, तो ये कम stable हैं, ये ज़्यादा stable हैं. Next, ये hydrate होंगे ज़्यादा, hydrated, they are much hydrated, not much hydrated, less hydrated, very less hydrated, negligible hydration होगा इसके अंदर या solvation होगा. Sixth point, इसमें mix, ये properly mix हो रहे हैं, इसलिए viscosity जो होगी वो ज़्यादा होगी इनकी than that of medium, viscosity higher, मोमेंट थोड़ी रिस्ट्रिक्ट हो जाएगी अब, क्योंकि ये लिक्विड लविंग है, अट्रैक्शन ज़्यादा है डिस्पर्स फेज और डिस्पर्जन मीडियम में, इसलिए इस केस में विस्कोसिटी बढ़ जाएगी. और इस केस में विस्कोसिटी क्या होगी, मिक्स तो हो नहीं रहे प्रॉपरली मिक्स तो हो नहीं रहे, तो विस्कोसिटी सेम एज दैट ऑफ मीडियम विस्कोसिटी सेम अप्रॉक्सीमेटली सेम एज मीडियम बिकॉज दे आर नॉट मिक्सिंग, दे हैव नो अट्रैक्शन फॉर द डिस्पर्जन मीडियम. क्लियर. लास्ट पॉइंट, सरफेस टेंशन डिक्रीज कर जाएगी. इसमें सरफेस टेंशन क्या रहेगा, सेम एज मीडियम. क्लियर. सरफेस टेंशन सिमिलर टू मीडियम. इसमें सरफेस टेंशन डिक्रीज क्यों किया, क्योंकि ये मिक्स तो हो नहीं रहे, और सॉरी ये तो लिक्विड लविंग है, तो इसलिए पहले डिस्पर्जन मीडियम में जो फोर्सेस थे, जब ये मिक्स हो जाएंगे तो उनके फोर्सेस को वीक कर देंगे, इसलिए सरफेस टेंशन क्या कर जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा मिक्स होने के बाद. पहले अट्रैक्ट हो रहे हैं, नो डाउट ये अट्रैक्ट हो रहे हैं डिस्पर्जन मीडियम के साथ, लेकिन मिक्स होने के बाद अब डिस्पर्जन मीडियम में उतने फोर्सेस नहीं रहेंगे जितने पहले थे, इसलिए सरफेस टेंशन को ये डिक्रीज कर देंगे. सिंस दे आर डिक्रीजिंग द फोर्सेज व्हेन मिक्स्ड विद द डिस्पर्जन मीडियम, देयरफॉर सरफेस टेंशन विल बी डिक्रीज, सरफेस टेंशन विल बी लोअर देन दैट ऑफ मीडियम. इन दिस केस सरफेस टेंशन विल रिमेन सेम एज दे आर नॉट मिक्सिंग प्रॉपरली. क्लियर. सो दीज आर द डिफरेंसेज बिटवीन, एंड वन मोर डिफरेंस कैन बी देयर, इफ यू वॉन्ट टू कोगुलेट दिस लायोफिलिक सोल, अगर हम इसको इकट्ठा करना चाहते हैं, इसको डिस्टेबलाइज करना चाहते हैं, तो हमें सॉल्वेशन और चार्ज हमें इलेक्ट्रोलाइट जो है ज़्यादा अमाउंट में डालना पड़ेगा. ये आगे बढ़ेंगे ज़्यादा और क्लियर होगा. इसमें बस एक याद रखना है कि अगर इसको कोगुलेट करना है तो ज़्यादा अमाउंट में इलेक्ट्रोलाइट डालना पड़ेगा, इसको अगर डिस्टेबलाइज करना है तो हमें कम इलेक्ट्रोलाइट डालेंगे तो भी ये डिस्टेबलाइज हो जाएगा, क्योंकि ज़्यादा स्टेबल है ही नहीं ऑलरेडी है. ये पॉइंट आगे जाके समझ आ जाएगा. और तो ये 7 पॉइंट्स है डिफरेंस बिटवीन लायोफिलिक एंड लायोफोबिक सोल्स, इनको बहुत ढंग से स्टडी करना है. क्लियर. दीज आर 7 डिफरेंसेस बिटवीन लायोफिलिक एंड लायोफोबिक सोल्स, बोर्ड में पूछा जाता है और काफी बार क्वेश्चन ये पूछा गया है. क्लियर. नेक्स्ट अब स्टडी करेंगे हम मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन ऑफ लायोफोबिक सोल्स. लायोफिलिक तो सिंपली मिक्स हो जाते हैं, लायोफिलिक को प्रिपेयर करना है तो गम को वाटर से मिक्स किया या डिस्पर्जन किसी और डिस्पर्जन मीडियम से मिक्स किया तो मिक्स हो जाएगा आसानी से, तो लायोफिलिक आसानी से प्रिपेयर हो जाते हैं. लेकिन लायोफिलिक फोबिक को प्रिपेयर करने के लिए हमें स्पेशल मेथड्स यूज करने पड़ते हैं. अब हम वो स्टडी करेंगे स्पेशल मेथड्स प्रिपरेशन ऑफ लायोफोबिक सोल्स. लायोफोबिक सोल्स को प्रिपेयर करने के लिए इनडायरेक्ट मेथड्स हैं, दो मेथड्स हैं ये. एक है, फर्स्ट मेथड इट इज डिस्पर्जन मेथड, यानी बड़े पार्टिकल को ब्रेक करके डिस्पर्जन मेथड्स. तो डिस्पर्जन मेथड्स में तीन आते हैं एक्चुअली, इसमें मैकेनिकल डिसइंटीग्रेशन, डिस्पर्जन और डिसइंटीग्रेशन मेथड्स भी कह सकते हैं इसमें, यानी बड़ा पार्टिकल टूट करके कोलाइडल रेंज में आएगा डिस्पर्जन मेथड. ऐसे ही हमारे पास नेक्स्ट होगा कंडेंसेशन मेथड्स. तो उसमें पहला है मैकेनिकल डिसइंटीग्रेशन में क्या पढ़ेंगे हम, जैसे फ्लोर मिल वर्क करती है
वो आटा चक्की होती है, जो उसमें हम सस्पेंशन डालते हैं, बड़े पार्टिकल्स डालते हैं और वो प्लेट्स के बीच में क्रश होकर के छोटे पार्टिकल्स मिल जाते हैं. तो सिमिलरली मैकेनिकल डिसइंटीग्रेशन टेक्स प्लेस, मैकेनिकल डिसइंटीग्रेशन इट टेक्स प्लेस इन ए कोलाइड मिल. क्लियर? इट टेक्स प्लेस इन ए कोलाइड मिल इन विच द इनपुट इज सस्पेंशन पार्टिकल, दैट इज बिगर पार्टिकल, ग्रेटर देन 10,000 एंगस्ट्रॉम, एंड द आउटपुट इज कोलाइडल पार्टिकल्स लाइंग इन बिटवीन 10 to 10,000 एंगस्ट्रॉम. क्लियर? तो इसमें क्या होता है कि दो मेटल डिस्क होती हैं, मेटल डिस्क होती हैं, और दोनों एक क्लॉकवाइज रोटेट कर रही है अगर, तो दूसरी एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करती है, ऊपर नीचे होती हैं दोनों. तो उसके बीच में क्या होता है, सस्पेंशन के पार्टिकल्स, और वो दोनों प्लेट्स जो हैं बहुत ज़्यादा स्पीड से रोटेट करती हैं, अराउंड 7 to 8,000 revolutions per minute होती हैं इसकी. तो इतनी स्पीड से रोटेट करती हैं तो क्रश कर देती है सस्पेंशन के पार्टिकल्स को, और अब हमें क्या मिल जाएगा क्रश होने के बाद, कोलाइडल के पार्टिकल्स. तो ये सिंपल सा मेथड है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस एक बार थोड़ा सा पता होना चाहिए इस बारे में. तो दिस इज मैकेनिकल डिसइंटीग्रेशन. क्लियर? दिस इज मैकेनिकल डिसइंटीग्रेशन. नाउ इलेक्ट्रो डिसइंटीग्रेशन, सेकंड मेथड. सेकेंड इज इलेक्ट्रो डिसइंटीग्रेशन. इलेक्ट्रो डिसइंटीग्रेशन जिसको हम ब्रेडिक्स आर्क मेथड भी कहते हैं, ब्रेडिक्स आर्क मेथड. इलेक्ट्रो डिसइंटीग्रेशन और ब्रेडिक्स आर्क मेथड, ये इंपॉर्टेंट है ऑब्जेक्टिव्स के लिए. गोल्ड नोबल मेटल्स हैं, अगर इनके हमें कोलाइडर पार्टिकल्स चाहिए उनको प्रिपेयर करने के लिए काम आता है. गोल्ड, सिल्वर और प्लेटिनम, अगर हमें इसके कोलाइडर पार्टिकल प्रिपेयर करने हैं तो ये प्रिपेयर करने के लिए ब्रेडिक्स आर्क मेथड यूज़ करते हैं, गोल्ड, सिल्वर और प्लेटिनम. तो इसमें हम करते हैं सिंपल सा एक अरेंजमेंट होता है, इसमें हम यहाँ पे आइस कोल्ड वाटर ले लेंगे, ये आइस है पूरा. क्लियर? आइस कोल्ड वाटर इज टेकन ओवर हियर, आइस कोल्ड वाटर. और यहाँ पे जिसके हमें कोलाइडर पार्टिकल, जिस मेटल के कोलाइडर पार्टिकल्स बनाने हैं उनको हम इलेक्ट्रोड्स की फॉर्म में लेंगे. सपोज वी वांट टू प्रिपेयर कोलाइडर पार्टिकल्स ऑफ से गोल्ड, गोल्ड के कोलाइडर पार्टिकल्स बनाने प्रिपेयर करने अगर हमें, तो हम इसको रॉड की फॉर्म में ले लेंगे इस तरीके से, और इसमें इलेक्ट्रिक आर्क सेटअप कर देंगे, इलेक्ट्रिक करंट पास करेंगे. ये सब पॉजिटिव है या नेगेटिव है, तो इसमें इलेक्ट्रिक करंट जब पास करेंगे तो यहाँ पे एक आर्क बनेगी इधर. क्लियर? ए आर्क विल बी फॉर्म्ड ओवर हेयर, ए आर्क विल बी फॉर्म्ड ओवर हेयर. तो हीट जो होगी आर्क की, वो इस मेटल के, मेटल को, गोल्ड हो या सिल्वर हो या प्लेटिनम हो, इसको ये मेल्ट करेगी, मेल्ट करेगी, इसके वेपर्स बनेंगे. हीट करने के बाद मेल्ट करेगी, मेल्ट करने के बाद वेपर्स बनेंगे, वेपर्स इमीडिएटली इस आइस कोल्ड वाटर में कंडेंस हो जाएंगे. और कंडेंस होने के बाद कौन सा साइज आ जाएगा उनका, कोलाइडर पार्टिकल्स की रेंज में वो लाई करेंगे. और अगर उन कोलाइडर पार्टिकल्स को हमें स्टेबलाइज करना है तो हम इसके अंदर KOH डाल सकते हैं उसको स्टेबलाइज करने के लिए. क्लियर? उसको स्टेबलाइज करने के लिए हम क्या डालते हैं, KOH. सो दिस इज ब्रेडिक्स आर्क मेथड, बहुत सिंपल सा मेथड है. दिस मेथड इज यूज फॉर द प्रिपरेशन ऑफ कोलाइडर पार्टिकल्स ऑफ गोल्ड, सिल्वर एंड प्लेटिनम. क्लियर? गोल्ड, सिल्वर एंड प्लेटिनम. सो इफ यू वॉन्ट टू प्रिपेयर कोलाइडर पार्टिकल्स ऑफ गोल्ड, वी वॉन्ट टू प्रिपेयर कोलाइडर पार्टिकल्स ऑफ गोल्ड, देन इलेक्ट्रिक आर्क इज सेटअप, एन इलेक्ट्रिक आर्क इज सेटअप बिटवीन, इलेक्ट्रिक आर्क सेटअप बिटवीन द मेटेलिक इलेक्ट्रोड्स, मेटेलिक रॉड्स. क्लियर? दीज आर मेटेलिक रॉड्स एंड द इलेक्ट्रिक आर्क इज सेटअप. क्लियर? इलेक्ट्रिक आर्क इज सेटअप. द हीट ऑफ द आर्क, द इंटेंस हीट ऑफ द आर्क विल कन्वर्ट द मेटल इंटू वेपर्स विच आर इमीडिएटली कंडेंस्ड इन आइस कोल्ड वाटर. वेपर्स की डेंसिटी ज़्यादा होगी, नीचे गिरेंगे आइस कोल्ड वाटर में, तो वहाँ पे कोलाइडर पार्टिकल्स बन जाएंगे और उनको स्टेबलाइज कर लेंगे, KOH डाल सकते हैं. समझ आ गया कि नहीं? इंपॉर्टेंट है, बहुत मेथड, तो उसको ढंग से करना है बिल्कुल. नेक्स्ट मेथड इज ब्रेडिक्स, दिस इज ब्रेडिक्स आर्क मेथड. थर्ड मेथड पेप्टाइजेशन. तीनों में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है पेप्टाइजेशन. दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट आउट ऑफ द थ्री, पेप्टाइजेशन. पेप्टाइजेशन में क्या है, एक हम लेते हैं इसमें फ्रेशली प्रिपेयर्ड प्रेसिपिटेट. से दिस इज फ्रेशली प्रिपेयर्ड प्रेसिपिटेट ऑफ FeOH होल थ्राइस. दिस इज फ्रेशली प्रिपेयर्ड प्रेसिपिटेट ऑफ FeOH होल थ्राइस. अब इसमें हम डाल देते हैं इलेक्ट्रोलाइट से FeCl3. तो ये प्रेसिपिटेट जो है FeOH होल थ्राइस हमने लिया, इसके ऊपर हमने इसमें इलेक्ट्रोलाइट ऐड कर दिया FeCl3. तो ये प्रेसिपिटेट एक पर्टिकुलर आयंस को एब्जॉर्ब करेगा इसके सरफेस से, एक पर्टिकुलर आयंस को इसमें से एब्जॉर्ब करेगा, जिसकी वजह से इसके अंदर रिपल्शंस होंगी और ये टूट करके कोलाइडर पार्टिकल्स की रेंज में आ जाएगा इस तरीके से.
So this is peptidization. This is process of conversion of a freshly prepared precipitate. Process of conversion of freshly prepared precipitate into colloidal particles by dissolving this precipitate in dispersion medium in the presence of an electrolyte. इसको underline कर लेंगे, यू मिस हो जाता नहीं तो ये. In the presence of an electrolyte. Process of conversion of freshly prepared precipitate into colloidal particles by dissolving this precipitate in dispersion medium in the presence of an electrolyte. This is called as peptidization. इसमें होता कुछ भी नहीं है, इसमें बहुत सिंपल सी चीज़ है. जो precipitate है ये अपने सरफेस पे, ये पॉजिटिव चार्ज होता है एक्चुअली में, एफ्यूजल थ्राइस का colloidal जो precipitate है ये अपने सरफेस पे Fe3+ जो सेम चार्ज जो होगा इलेक्ट्रोलाइट के अंदर दो आयन से पॉजिटिव नेगेटिव, पॉजिटिव है ये तो पॉजिटिव को ही एड्सॉर्ब करेगा, पॉजिटिव को अपने सरफेस पे एड्सॉर्ब करेगा, जिसकी वजह से इसके अंदर रिपल्शन होने लग जाती है और ये टूट जाता है डिस्पर्स होकर के कोलाइडल पार्टिकल्स की रेंज में. दीज आर द कोलाइडल पार्टिकल रेंज पार्टिकल. ये फ्रेशली प्रिपेयर्ड प्रेसिपिटेट है, रेडिश ब्राउन कलर के पार्टिकल्स मिलते हैं कोलाइडल, रेडिश ब्राउन कलर के कोलाइडल पार्टिकल्स मिल जाएंगे. एज सून एज इलेक्ट्रोलाइट इज एडेड टू द फ्रेशली प्रिपेयर्ड प्रेसिपिटेट. ये कॉज है इसका, पूछते हैं वट इज द कॉज ऑफ पेप्टाइजेशन. एज सून एज द इलेक्ट्रोलाइट इज एडेड टू द फ्रेशली प्रिपेयर्ड प्रेसिपिटेट द पार्टिकल्स ऑफ द प्रेसिपिटेट विल एड्जॉर्ब वन पर्टिकुलर टाइप ऑफ आयंस. कौन से वाले? सेम चार्ज वाले, दिमाग में रखना है, सेम चार्ज वाले पार्टिकल को एड्जॉर्ब करेंगे. द पार्टिकल्स ऑफ द प्रेसिपिटेट विल एड्जॉर्ब वन पर्टिकुलर टाइप ऑफ आयंस ड्यू टू विच इट विल डिस्पर्स ड्यू टू इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन, ड्यू टू विच देर विल बी रिपल्शन एंड इट विल बी डिस्पर्स इन टू कोलाइडल पार्टिकल्स. इस तरह से मिल जाता है ये. और ये पेप्टाइजेशन है, इसका उल्टा प्रोसेस. अगर इसका उल्टा प्रोसेस करें हम, ये अगर पेप्टाइजेशन है तो नीचे जो है बहुत इंपॉर्टेंट हमें आगे जाकर डिटेल में पढ़ना है हमें से, कोएगुलेशन ये होता है. मतलब इसमें क्या होगा, अब इसमें कोलाइडल पार्टिकल्स होंगे, इसमें हम इलेक्ट्रोलाइट अगर ऐड करेंगे तो अब ये जो कोलाइडल पार्टिकल्स हैं अब ये अपोजिटली चार्ज वाले आयन को एड्जॉर्ब करेंगे और इकट्ठे हो जाएंगे अब सारे मिलकर और एक बना देंगे प्रेसिपिटेट. तो ये है कोएगुलेशन. बड़ा प्रेसिपिटेट टूटेगा कोलाइडल पार्टिकल्स के अंदर तो पेप्टाइजेशन, प्रेसिपिटेट पेप्टाइजेशन. कोलाइडल पार्टिकल्स जब कंबाइन करेंगे इलेक्ट्रोलाइट के प्रेजेंस में तो कोएगुलेशन. कोलाइडल पार्टिकल्स कोएगुलेशन, प्रेसिपिटेट पीपी, प्रेसिपिटेट तो पेप्टाइजेशन, कोलाइडल पार्टिकल्स में इलेक्ट्रोलाइट डाला तो कोएगुलेशन. ये बड़े आदत में बहुत ज़्यादा यूज होगा, बहुत जगह पे यूज होगा ये. अगर बड़ा प्रेसिपिटेट है उसमें इलेक्ट्रोलाइट डाला तो पेप्टाइजेशन, कोलाइडल पार्टिकल्स हैं उसमें अगर हमने डाला इलेक्ट्रोलाइट तो कोएगुलेशन. सी कोलाइडल पार्टिकल्स कोएगुलेशन, प्रेसिपिटेट पेप्टाइजेशन. तो ये इंपॉर्टेंट टर्म है, इसको ध्यान रखना. इस तरह से हम कोलाइडल पार्टिकल्स रेडिश ब्राउन कलर के कोलाइडल पार्टिकल्स बनाएंगे फिशबोल थ्राइस के. क्लियर? तो दीज आर द डिस्पर्जन मेथड्स. क्लियर? दीज आर द डिस्पर्जन मेथड्स. नेक्स्ट टाइम वी विल डिस्कस कंडेंसेशन मेथड्स. सो लर्न इट एंड मेक प्रॉपर नोट्स.